आप सब कैसे हैं? तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं मेरी मासी के साथ। चलो, हम आपके लिए डेली न्यू वीडियो ला रहे हैं, तो प्लीज लाइक कमेंट फॉलो हमें जरूर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए। वाले बेल आइकन को भी प्रेस भी हमारा करके चैनल है, उसका भी लिंक हम मेंशन कर देंगे। तो सबसे पहले बहुत सा हमारा ये छोटू सा, और इसे अनबॉक्स करते हैं। इसमें निकलता क्या है? तो मेरे को खोलना चाहिए। तो सीजर छोटे बच्चों को देते नहीं है। नो, मैं तो खोलती हूँ। छोड़ो। OMG, इसमें तो आई है रिंग लाइट। अच्छा, ये शाइन मारने वाली है, इससे हमारी वीडियो की क्लैरिटी और अच्छी आने वाली है। मैं इसका डेमो देती हूँ आपके साथ, अगर इसमें सेल है तो। मे भी शायद सेल नहीं है इसमें। पर हाँ, सेल तो होती नहीं है। सेल नहीं है इसमें, तो ये चली भी नहीं। रिंग लाइट है और इसके साथ ये छोटू सा